नमस्कार। वाहन के चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो बहुत जनों ने क्वेश्चन किया, हमेशा क्वेश्चन किए जाते हैं कि भाई कोल्हापुरी में आवाज़ कैसे आता है बताइए, कोल्हापुरी में आवाज़ किस चीज़ से आता है बताइए, आवाज़ कैसे करती है बताइए। पहले आपको याद होगा कोल्हापुरी आवाज़ कैसे करती है, अगर नहीं तो आपको दिखा देता हूँ। ये होती है आवाज़ वाली कोल्हापुरी कापशी। ये कापशी कोल्हापुरी चप्पल है, इसमें वेरिएंट बिल्कुल आते हैं। आप लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है कि जहाँ हम पूरा कलेक्शन है फॉर द कोल्हापुरी विच मेक साउंड। इसमें शाहू डिज़ाइन भी आते हैं, कापशी डिज़ाइन भी आता है। सो देर इज़ अ हेल लॉट ऑफ वेरिएंट इन दैट। सो गो चेक इट आउट आफ्टर वॉचिंग द वीडियो देखने के बाद जाइएगा, वीडियो अभी छोड़ के मत जाइए क्योंकि आपके लिए इतना ताम झाम लगाया हुआ है। बहुत जन ने पूछा था हमसे कि आवाज़ कैसे करती है कोल्हापुरी चप्पल वगैरह, बताइए। आज उस सवाल का जवाब हम दे रहे हैं। होप यू आर हैप्पी नाउ। कोल्हापुरी कापशी में होता क्या है, यहाँ पे जैसे ये विथ सीड है तो इसलिए बताऊंगा कि यहाँ पे एक पॉकेट क्रिएट किया जाता है बाय द एक्सपीरियंस क्राफ्टमैन। तो उन्हें पता रहता है कि साइज़ की मतलब जो लेदर इस्तेमाल हो रहा है, लेदर के थिकनेस के बेसिस पे जो साइज़ है चप्पल का उसके हिसाब से कितना है, मतलब 3 डायमेंशनल पॉकेट क्रिएट करना होता है, जिसकी वजह से उनको फिर ये जो सीड्स होते हैं इसको विंचू सीड्स कहा जाता है इनको। तो ये मतलब उसमें आंकड़ा होता है यहाँ पे, ड्यू टू विच इट इज़ कॉल्ड एज अ विंचू सीड्स। ये फेमस है गाँव की वजह से, इट्स प्रीटी नॉर्मल। इट विल बी अवेलेबल इफ़ यू सर्च फॉर इट। ऐसा नहीं कि कहाँ भी मिल जाएगी, लेकिन आप ढूंढेंगे तो मिल ही जाएंगे। तो ये होते हैं वो सीड्स। जो सीड्स वैसे तो बहुत जनरल दिखने वाले हैं, बट आई डोंट थिंक इट्स टू जनरल। इसका जो इस्तेमाल है वही कारीगरी है, वही सालों से कमाई गई कारीगरी का नतीजा है जो आपके सामने होता है। तो ये सीड्स की जो असेंबलिंग होती है वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है। वो बहुत एक्सपीरियंस के बाद ही मिलती है एक्चुअली, क्योंकि ये नॉर्मल सीड्स आपको दिख रहे हैं, इसमें कभी आवाज़ आएगा नहीं अगर आप ऐसे करोगे तो। ऐसा आप ला के चप्पले में डाल के देखो, इट वोंट मेक साउंड। वो जो कोल्हापुरी होती है उसका जो फ्रेमवर्क होता है वो हर टाइप जो लेदर इस्तेमाल हो रहा है, वो जैसे जो इसमें लेदर इस्तेमाल हो रहा है तो उसकी थिकनेस कितनी है लेदर की, हर शीट की थिकनेस अलग होती है, हर चप्पल का साइज़ अलग होता है, हर लेदर की स्ट्रेंथ, डेंसिटी ऑफ लेदर, उसका जो फुल ग्रेन्स रहते हैं उसकी डेंसिटी कितनी है, तो उसके हिसाब से वो फ्रेमवर्क का बीच में का ढांचा तैयार होता है। उसके लिए बहुत नॉलेज होना ज़रूरी है। ऐसा कोई टेम्पलेट नहीं है मशीन मेड की कर दो। इसको हर चप्पल को चेक करके उसमें उसका कितना जगह हम ले सकते हैं, उसमें कितना जगह डेप्थ चाहिए, उसमें भी हर टाइप की जो बीज रहती है वो बीज का प्रॉपर साइजिंग आना ज़रूरी है। तो वो असेंबलिंग आना ज़रूरी है कि असेंबल कैसे करना है, उसमें वो कैसे फिट हो, देन ओनली इट विल मेक दैट ब्यूटीफुल साउंड विच विल गिव दैट रॉयल टेक्सचर टू द एक्सपीरियंस ऑफ वेयरिंग द कोल्हापुरी चप्पल। तो वो सब आना इस सालों की मेहनत का नतीजा होता है, वो सालों की मेहनत की विद्या होती है, तभी ये ऐसे ब्यूटीफुल क्राफ्ट वो बना पाते हैं। ओरिजिनल कोल्हापुरी जो ऑथेंटिक क्राफ्टमैन होते हैं वो ये सीड्स को असेंबल करते हैं। उनकी वो एक जनरल सीक्रेट प्रोसेस रहती है थ्रू विच दे असेंबल दिस थिंग अंडर द कोल्हापुरी चप्पल, एंड देन ओनली दे स्टार्ट मेकिंग सच ब्यूटीफुल क्राफ्ट। तो इस सीड से वो आवाज़ निकाल पाते हैं। दैट्स अ ट्रू लेजेंडरी आर्ट वर्क फ्रॉम आवर ग्रेट कोल्हापुरी क्राफ्टमैन। ऑल थैंक टू देम वी आर एबल टू वेयर ये बहुत खूबसूरत और बहुत उम्दा एक्सपीरियंस देने वाली कोल्हापुरी क्राफ्ट हम अनुभव कर पाते हैं, जिसके वजह से ऐसे करती है कोल्हापुरी चप्पल आवाज़, जैसे आपने देखा, हमने अभी बताया कि तो हर चप्पल का यूनिक फॉर्मूला होता है। तो वो चप्पल के बेसिस पे वो डिसाइड करते हैं कि कितने सीड्स उसमें जाएंगे, कितने लेयर्स जाएंगे, कितनी डेप्थ उसका जो बीच में का स्ट्रक्चर होता है वो कितने डीप होना चाहिए, कितना वो बेयर कर पाएंगे, कितना सीड्स का कौन सा साइज़ होना चाहिए, कौन से टाइप के सीड्स में होना चाहिए। ये सब चीज़ें एक्सपीरियंस से ही पता चलती है। कोई प्रीडिफाइंड टेम्पलेट नहीं इसका, ये बहुत डायनेमिक आर्ट वर्क है। ड्यू टू विच इट इज़ मोर यूनिक, ड्यू टू विच इट इज़ मोर ऑसम। डू एक्सपीरियंस द क्राफ्ट, हमने उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। आई होप हमने आपको सवाल का जवाब मिल गया है कि हाउ इट मेक्स दैट ब्यूटीफुल साउंड। दिस इज हाउ दे यूज दिस ब्यूटीफुल सीड्स। ऑफकोर्स देयर इज वन मोर वेरिएंट इन विच द कोल्हापुरी चप्पल विल मेक साउंड विदाउट यूजिंग द सीड्स ऑल्सो, बट that's for another part of the video. So we'll make that later someday. Of course, if you want that, अगर आपको चाहिए तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और yes, so that's how कोल्हापुरी चप्पल makes that beautiful sound due to this beautiful seeds. So that's it, out of which Kolhapuri craftsmen are so fantastic that they make
Kolhapuri chappal sound with that seeds only. That's it. With using their all the expertise and skills which they have earned and learned from so many years. So इतने सालों की मेहनत और विद्या से वो चीज़ उन्होंने कमाई है, थ्रू विच दे कैन मेक द कोल्हापुरी चप्पल मेक साउंड आउट ऑफ जस्ट यूजिंग द सीड्स. सो आपको वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें. थैंक यू.